गया है। एंड हेलो, दिस इज प्रद्युमन कौरव एंड यू आर वाचिंग माय चैनल जिसका नाम भी प्रद्युमन कौरव है। और यार आज साइंटिफिक रिसर्च की देखो, जो मैंने बहुत पहले बताई थी मीटिंग होती है यहाँ पे रिसर्च वर्क पे, तो वो मैं भी कर रहा हूँ ऑस्टियोआर्थराइटिस पेशेंट पे। बस उसी की कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, तो बहुत सारी कॉन्फ्रेंसेस में तो मैं नहीं गया था, बट आज इम्पॉर्टेंट टॉपिक था हार्ट की ऑस्कल्टेशन से लेके, इसलिए उसमें जा रहा हूँ मैं। क्रॉस कर दूँ। हाँ, तो आज उसकी ऑस्कल्टेशन मैम दिखवाएंगी यार, इधर ही 5th कॉर्पस में, जो सबसे पास है हॉस्टल के। तो वहीं पे जा रहा हूँ मैं, एंड लेट्स सी क्या प्रोडक्टिव होता है वहाँ पे और क्या नहीं। तो बाल अजीब से उड़ रहे हैं मेरे, ठीक है, तो वही देखते हैं। और ये देखो, यहाँ पे ऐसे बीच बीच में ना साफ़ करने के होते हैं, जहाँ पे खुद पैसे डाल सकते हैं और लोग अपनी कार साफ़ कर सकते हैं, ऐसे बने रहते हैं। तो तुम अपना इसमें पैसे डालो और उसमें सेटिंग्स आ जाती हैं, हाँ भाई ये साफ़ करना है गाड़ी का, तो ऐसे तुम साफ़ कर सकते हो। रशिया में और भी होते हैं बहुत सारे, बट उनमें से एक ये था। बाकी ऑस्कल्टेशन का है तो मैंने सुना है कि बहुत सारा अच्छा बताते हैं, तो इसलिए मैं आज आया हूँ। तो लेट्स गो और देखते हैं क्या होता है। 5th कॉर्पस जाते हैं, हमें ये भी तो हमें मिलता है, भूत बंगला बोलते हैं इसको यहाँ का, क्योंकि यहाँ पे अंदर बहुत सारे कोई वीज़ा बोर्ड रहता है, कोई कुछ रहता है ऐसा, इसलिए। और बहुत वैसी जगह पे है ये। और रात में तो ये एरिया ऐसा सुनसान हो जाता है ना, अभी तो देखो झाड़ियाँ ये सब पूरी है, तो रात में और भयंकर हो जाता है ये एरिया, सुनसान, कुत्ते घूम रहे रहते हैं ये सब। और गर्मियों में उतना ही सुंदर दिखता है ये एरिया, क्योंकि पूरा येलो येलो हो जाता है, स्प्रिंग आ जाती है, तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है इस चीज़ में। हम लोग का इधर जाना होता नहीं है ज़्यादा, हम लोग का इस वाली साइड पे ज़्यादा जाना होता नहीं है, इसलिए उतना बता नहीं पाते हैं, क्योंकि अब हॉस्पिटल्स में लगती है, यही रीज़न है बस। ठीक है, बाकी पहुंचता हूं मैं, फिर दिखाता हूं कैसा क्या है कैसा नहीं है। टाइम हो गया 3-4 बजे से था इसलिए। और ये देखो, पाइनस और साइकस के पेड़ बहुत है भाई इधर पे। ऐसा है कुछ 5th कॉर्पस, जिसने नहीं देखा देख लो। यहाँ पे 1st ईयर और 2nd ईयर में सबसे ज़्यादा क्लास लगती है पूरे इस एरिया में। ये लिखा हुआ है औरनबर्ग गसुदार्स्तवा मेडिसिन की यूनिवर्सिटी। और ये बहुत ज़्यादा चेंज हो गया यार, पहले तो अभी इतना अलग था हमारे टाइम पे, अभी तो बहुत मस्त कर दिया इसको। ये बिल्डिंग है, इसके पीछे एक बिल्डिंग है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। ये इसका विखोद। तो ऐसे कुछ रहते हैं यहाँ पे। So in this meeting we will listen to impulse. It is feel, and here is point first mitral valve. Here is in right side what Pulmonary trunk. Second Pulmonary is to the right. aortic valve, pulmonary and tricuspid. Yes. Let's start to listen. I show you points of auscultation. Who have stethoscopes? Ma'am, you have One. second interval. You need more. Okay, I will bring for you. Who have? You can start to listen. I will. यहाँ एक जाइफर्ड में रहती है ऑस्कल्टेशन, इसके बाजू में और एक यहाँ क्या बताया? सेकेंड इंटरकोस्टल में पल्मोनरी। पूरा सुनाई चाहिए ना, और बाद में शुरुआत है इसमें लगभग नॉइस हो रहा है, सुनाई नहीं दे रहा, शायद सिस्टोलिक है। मुझे ऐसा सुनाई देता। तुम उसी पे कंसंट्रेट कर रहे थे, तो आगे आगे थोड़ा एक बिट भी आ रही थी। देखिए फिर से कंफ्यूजन, इसके लिए बहुत एक्सपीरियंस चाहिए। ये रहा हमारा सैम। I think we can all together also. पहली बार सैम देखा है मैम ने। स्टेथोस्कोप पहन लो भाई। और हो गई है हमारी यार साइंटिफिक रिसर्च की कॉन्फ्रेंस। तो अभी जो ये सब तुमने देखा, ये जो वो मॉडल था, अब तुम लोग देखो, जो यहाँ के बच्चे हैं उनकी सोच है इंडिया के बच्चों की, हाँ भाई लाइफ पेशेंट पे क्यों ना क्यों नहीं करने दिया। तो भाई लाइफ पेशेंट पे इतनी सारी डिसीजेस से नहीं ला सकते, ठीक है। तो इनके पास एक ये स्टिमुलेटर होता है, और इसमें ना कम से कम इतनी सारी डिसीजेस की लाइव साउंड होती है, जो अंदर एक
आर्टिफिशियल हार्ट टाइप का लगा रखा है, जो भी लगा रखा है इनने, जो भी टेक्नोलॉजी यूज़ करी है उसमें बोवल साउंड, रीनल की, एब्डोमेन का ऑस्कल्टेशन और हार्ट का जितनी भी डिसीज है ये सब तो मैं सुनाई दे सकती है, इसलिए जनरली वो ही प्रेफर करते हैं मैम। और ये हम लोग के 6th कोर्स में गॉज एग्ज़ाम जब होता है यहाँ पे तो उसमें भी ये सब चीज़ें आती हैं, पहचानना पड़ता है साउंड ऑस्कल्टेट करके कौन सा कैसे करना है। ये देखो अभी भी सफाई चल रही है यहाँ पे, कौन सा कैसा साउंड होता है कौन सा कैसा नहीं वो सब। तो मैम ने यहाँ पे आज कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, MI, फिर लब डब साउंड, फिर वाइड स्प्लिट, नैरो स्प्लिट हार्ट साउंड, ये सब ऐसे बहुत सारे साउंड थे जो कि हमने आज सुने और यही सब चीज़ें बताई थी मैम ने, ठीक है। और फिर बीच बीच में से क्वेश्चन पूछती हैं, तो ऐसा होता है कॉन्फ्रेंस में, ठीक है। कॉन्फ्रेंस मतलब मीटिंग टाइप की है ये, तो कभी कभी ये कॉन्फ्रेंस भी बोल देते हैं, कभी कभी मीटिंग ही बोल सकते हो, ऐसा कुछ रहता है। तो हो गई है, 2 घंटे थे, 2 घंटे यहाँ दे दिए। 5th कॉर्पस में था इसलिए अब जाते हैं घर। और अभी यहाँ का सीन देखो, ये देखो कितना प्यारा सा लग रहा है। बर्फ़ में अगर धूप आए ना तो उससे प्यारी चीज़ यार यहाँ पे कुछ नहीं है। अगर बर्फ़ में धूप आए सबसे प्यारी चीज़ लगती है, क्योंकि बहुत प्यारा चमकता है ये। तुम तो कैमरे में देख रहे हो, मैं आंखों से देख रहा हूँ तो बहुत सही लगता है भाई। तो ये देखो यहाँ पे फिसल सकते हैं, तो धीरे जाना पड़ेगा ऐसे।